हेलो फ्रेंड, टेक एचडी जंक्शन में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपने व्हाट्सएप से जब भी किसी को वीडियो कॉल कर रहे हैं, यहाँ से वीडियो कॉल करने के बाद उस तरफ आपको आवाज़ नहीं जा रही, आपको प्रॉब्लम आ रही है जब भी इसको रिसीव कर रहा है, तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो भी आपके वीडियो कॉल करने पर आवाज़ नहीं जा रही तो उसको कैसे सही करेंगे। तो आपको सबसे पहले इसको ऐसे होम हो जाएगा। होम होने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उसको सही करने के लिए आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करिएगा। यहाँ से फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर देंगे तो ऐसे स्क्रॉल के नीचे आएंगे तो यहाँ से आपको देख सकते हैं ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर दीजिएगा। ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से ऊपर में आपको ऐप लिस्ट दिख जाएगी, तो आपके ऐप लिस्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ से ऐप लिस्ट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपके फ़ोन के जितने भी ऐप होंगे सारे ऐप यहाँ से खुल के आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। यहाँ से नीचे आने के बाद जो भी आपका व्हाट्सअप होगा उसको ओपन करना होगा। तो यहाँ से देख सकते हैं हम व्हाट्सअप यहाँ से दिखाई दे रहा है, तो हम व्हाट्सअप पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ से व्हाट्सअप पर क्लिक कर देने के बाद इसको आपको एक बार फोर्स स्टॉप कर देना होगा। यहाँ से इसको फोर्स स्टॉप कर देने के बाद यहाँ से आपको जितनी भी आपको दिक्कत होगी आधा सही हो जाएगी। अब यहाँ से स्टोरेज यूज पर क्लिक कर देना होगा। स्टोरेज पर क्लिक कर देने के बाद नीचे में दिखा देगा आपको क्लियर कैश का ऑप्शन, इसको एक बार क्लियर कैश कर लेना होगा। क्लियर कैश कर देने के बाद यहाँ से आपको कट करके बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद नीचे में दिखाई देगा आपको यहाँ से परमिशंस का ऑप्शन, आप यहाँ से परमिशन पर क्लिक कर देना होगा। ऐसे परमिशन पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपके जितने भी परमिशन बंद है तो सारे परमिशन को आपको अलाउ कर देना होगा। जो देख सकते हैं हम सारे परमिशन को अलाउ कर लेते हैं। यहाँ से आपको जितने भी परमिशन यहाँ से अलाउ नहीं है तो यहाँ से आपको सारे अलाउ कर देना होगा। यहाँ से इसको अलाउ कर देंगे तो यहाँ से आपको वीडियो कॉल करने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ से सारे परमिशन को अलाउ होने के बाद अब यहाँ से आपको कट करके बैक आ जाना होगा। जो देख सकते हैं बैक हो जाए होम हो जाते हैं। होम होने के बाद अब यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपका व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन है तो इसको यहाँ से अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के लिए फिर से आपका जो भी प्ले स्टोर होगा उस प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। जो देख सकते हैं हमने प्ले स्टोर को ओपन कर चुके हैं। प्ले स्टोर को ओपन कर देने के बाद यहाँ से ऊपर में आपको सर्च बार पर क्लिक करके यहाँ से आपको एक बार व्हाट्सअप सर्च कर लेना होगा। जो देख सकते हैं मैं व्हाट्सअप को सर्च कर लेता हूँ। व्हाट्सअप को सर्च करने के बाद जिससे देख सकते हैं हमारा व्हाट्सअप अपडेट नहीं मांग रहा है। अगर आपका अपडेट मांग रहा होगा तो इसको अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट कर देने के बाद यहाँ से आपको ओपन का ऑप्शन खुल के आ जाएगा, इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन कर देने के बाद अब यहाँ से जब भी किसी को वीडियो कॉल करेंगे तो यहाँ से आपको आसान तरीके से आवाज़ जाने लगेगा। आपका आवाज़ में जो भी प्रॉब्लम होगी वो सही हो जाएगी।